डैश सब्सटीट्यूट किया तो फॉर्मूला क्या आएगा, इधर वी डैश मतलब यू और इंटीग्रेशन डेरिवेटिव कैंसिल, सो दिस विल बी यू इन टू वी ए टू बी एंड दिस विल बिकम जस्ट डेरिवेटिव ऑफ यू एंड दिस विल बी जस्ट वी ऑफ एक्स, इज दैट क्लियर? सो अभी मेरे को ये प्रूफ करना है, दैट्स इट, परफेक्ट, वेर यू एंड वी आर द फंक्शन विच आर डिफरेंशिएबल, यू डैश एंड वी डैश आर इंटीग्रेबल. सो वट आई डीड, आई डिफाइन अ फंक्शन जी इक्वल टू यू वी एंड आई प्रूव फर्स्ट दैट जी डैश इज इंटीग्रेबल. सो वट इज जी डैश, दैट इज यू वी डैश प्लस वी यू डैश. सो वाई इट इज इंटीग्रेबल, कैन समबडी टेल मी क्विकली वाई दिस जी डैश इज इंटीग्रेबल? येस, यू ऑलरेडी नो समथिंग अबाउट यू डैश एंड वी डैश आर ऑलरेडी इंटीग्रेबल, करेक्ट? सो दिस एंड दिस इज ऑलरेडी इंटीग्रेबल. वट अबाउट यू एंड वी, दे आर डिफरेंशिएबल. इफ दे आर डिफरेंशिएबल, सो वी नो डिफरेंशिएबिलिटी इंप्लाइज कंटिन्यूटी, दैट मीन्स दे आर कंटिन्यूअस एंड वी हैव प्रूव्ड समथिंग. इफ यूर फंक्शन इज कंटिन्यूअस दैन दैट इज इंटीग्रेबल, दैट्स इट. सो जी डैश इज इंटीग्रेबल, सो दैट इज वॉट वी वॉन्टेड. इफ यूर जी डैश इज इंटीग्रेबल, यू कैन अप्लाई दैट फर्स्ट फंडामेंटल थेरम ऑफ कैलकुलस ऑन दिस इंटीग्रेशन ए टू बी जी डैश. सो फॉर दैट आई फाउंड आउट जी ऑफ बी माइनस जी ऑफ ए, दैट इज ये रहेगा, एंड इंटीग्रेशन ए टू बी जी डैश ऑफ एक्स, एट द प्लेस ऑफ जी डैश ऑफ एक्स आई विल बी पुटिंग दिस, दैट्स इट, वी आर डन. जस्ट वो टर्म इधर रखो, हो गया खत्म, ठीक है. वॉट एल्स, अभी 12th का और कुछ, 11th 12th का और कुछ बचा है क्या? आई थिंक एक और था, क्या था वो, डोंट रिमेम्बर दैट. चेंज ऑफ वेरिएबल, यू सी लेटेस्ट प्रूव दैट ऑल्सो, करेक्ट? ओके, सो वट इज चेंज ऑफ वेरिएबल, लेट मी जस्ट राइट द स्टेटमेंट. लेट आई कॉमा जे बी क्लोज्ड एंड बाउंडेड इंटरवल, bounded intervals let there are a function u from j to r be continuously differentiable. Do you understand by the word continuously differentiable? Yes, anyone? Do you understand this word? Mostly you haven't encountered this word very often. So do you understand that? And let me define a function I to R. What do you think? You can guess something. What do you mean by continuously differentiable? Hello, can you hear me? Yes. Payal, can you hear me? Okay. So, first thing is that, do you know something about what do you mean by continuously differentiable? What do you mean by this continuously differentiable? The word continuously differentiable. When do we say a function is continuously differentiable? It is quite simple actually. You just remember it later on. Whenever it is asked that a function is continuously differentiable, that means what? That function is differentiable and jo bhi uska derivative hai, that is continuous. Like that. That u is differentiable and jo u dash aaya that must be continuous, then we say that u is continuously differentiable. These two combine and tells you this. We are giving a new name, that is continuously differentiable.
Is that okay? Is that clear, everyone? The thing differentiable, that means what, that function is differentiable, and whatever derivative you are getting, that derivative must be continuous. Is that okay? So let me give you an example. Suppose f of x equal to 2x and this is say 3x, correct? Is that function, suppose x is less than 1 and x is greater than equal to 1, is this function continuously differentiable? First of all, is this differentiable? Yeah. Are, is this continuous? First tell me. At point 1, at 1, is it continuous at 1? This should not take much time. Vyukta, is this function continuous? How to check continuity at x equal to 1? Because less than x, this function is continuous. Greater than 1, this function is continuous. But what about 1? So you have to find left limit and right limit. What will be left limit and right limit? What do you see? Yeah, you guys can hear me or not? Just answer me. Hello. Is this function continuous at x equal to 1? Why it is not? Can you tell me a reason? Quickly, ek line mein. Okay, what is left limit? What is left limit? Left limit is, isme x equal to 1 put karne ka, that is 2, and right limit is 3. So that is, at 1, limit does not exist. Perfect? Do you understand? Limit does not exist ka matlab kya hota hai? Is hum log ne kiya yaar, don't forget these all things. So let me just reframe my question. To pehle isko continuous banata hun. Now, is this function continuous? Yes. Is this function? Yes, perfect. What is derivative of this function? You just have to take derivative of these two things. What is derivative of this? 2. What is derivative of this? 1. What do you see? Derivative to exist ho raha hai na, but 1 pe derivative does not exist at 1. 1 pe limit same nahi hai na derivative ka. So let me just make some more changes in that, in the function. Something like that. 1 pe fir nahi hoega. Okay. See, I am constructing a function which is differentiable, but that is not continuous. So we can do one more thing. That is, let us see. I can put the function x and x plus 1. When x is less than 0, x is greater than 0. Something like that. Okay. So this is your f dash of x, f of x, x square, and that is x square plus x. When x is less than 0, x is greater than 0. Okay, do you see this function, everyone? This is your function, this is its derivative. Perfect. Yeah. Is this function continuous and differentiable? When you are less than 0, then this is x square, that is continuous. When you are upper than 0, then also it is continuous, actually differentiable also, but at 0 we are having two different limits, so we need to find left limit and right limit. Yes.
करेक्ट. हेलो, व्हाट इज डेरिवेटिव? डेरिवेटिव इज एक्स एंड एक्स प्लस वन. परफेक्ट. सो फंक्शन इज डिफरेंशिएबल, बट जो डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव एग्जिस्ट है बट डेरिवेटिव इज नॉट कंटिन्यूअस. डेरिवेटिव का वैल्यू आ रहा है ना सबका, बट दैट इज नॉट कंटिन्यूअस. और कॉन्स्टेंट या बहुत एग्जाम्पल कंस्ट्रक्ट कर सकते हो. यू कैन, सो लेट मी जस्ट स्किप दैट पार्ट. लेट अस कम बैक टू आवर थ्योरम. सो चेंज ऑफ वेरिएबल, दिस इज द थ्योरम. सो व्हाट डू यू सी एवरीवन? यही यूज़ किया था तुम लोगों ने. चेंज ऑफ वेरिएबल में कोई भी फंक्शन रहता था तो मैं x को u ऑफ x ऐसा अगर पुट किया तो डेरिवेटिव साथ में आएगा. ऐसा इधर से किया होगा तुम लोगों ने. y इक्वल टू u ऑफ x पुट किया, करेक्ट. सो यू जस्ट हैव टू पुट दिस. इज इट ओके? डू यू एग्री विद दिस स्टेटमेंट? यही यूज़ किया था ना, करेक्ट. सो नाउ लेट अस ट्राई टू प्रूव दिस थिंग. वट आर द थिंग्स वी आर गिवेन? I and J be the closed and bounded interval, and U is from J to R, that is continuously differentiable, and U of J is contained in I, and F from I to R be continuous. Okay, this function F is continuous. Continuous to chahiye sabko, because you are just having integration, to Riemann integrable hone ke liye chahiye. Then F composite U is continuous. First ye proof karna padega tumko. F composite U is continuous. That is quite clear because composition of continuous function is continuous, isn't it? Yeah. So let me just start with this proof. Let us fix the point C that is in I. Okay? And let us define the F of C. दैट इज जिसको हम लोग इनडेफिनाइट क्या बोलते हैं, इनडेफिनाइट इंटीग्रल ना, दैट इज सी टू वाई एफ ऑफ टी डी टी. इज दैट क्लियर? अपने केस में पहले ए टू हम लोग लेते थे, इधर जस्ट मैंने एक पॉइंट सी फिक्स कर दिया इन बिटवीन. या देन यू ऑलरेडी नो स्मॉल एफ के बारे में. स्मॉल एफ क्या है? स्मॉल एफ के बारे में क्वेश्चन दिया है. क्या क्या दिया है स्मॉल एफ के बारे में? दैट फंक्शन इज कंटिन्यूस, करेक्ट. So you know that f of t is continuous. What do you mean by that? By second fundamental theorem, can I say something? Yes, I already told you, agar koi bhi function jo hai continuous aur integration laga raha ho to jo mera naya function aayega wo kya rahega? Hello. डिफरेंशियबल, गुड. इट शुड बी एफ ऑफ वाई, बिकॉज फाइनल वैल्यू तो वाई में आएगा ना. गुड, दैट शुड बी डिफरेंशियबल. मतलब ये फंक्शन का डेरीवेटिव क्या आएगा? दैट एफ ऑफ सी, एफ ऑफ एक्स, दैट इज एफ डैश ऑफ एक्स मस्ट बी इक्वल टू एफ ऑफ एक्स. यही प्रूफ किया था ना हम लोग ने. और लेट मी राइट बिफोर दैट, दैट फंक्शन इज डिफरेंशियबल. एफ इज डिफरेंशियबल, कैपिटल एफ. हाँ, सो एफ इज डिफरेंशियबल एंड एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स. अभी तक फर्स्ट फंडामेंटल एंड सेकेंड फंडामेंटल थेरम ही यूज़ कर रहे हैं हम लोग, ठीक है. नाउ लेट अस डिफाइन अ फंक्शन जी ऑफ एक्स, जैसे पिछले प्रूफ में किया था हम लोगों ने. सो इधर प्रूफ में जी ऑफ एक्स को मैंने एफ कंपोजिट यू ऑफ एक्स डिफाइन कर रहा हूँ, करेक्ट. सी कौन सा? सी इन द प्रूफ एक्चुअली वी वॉन्ट कंपोजिशन वाला पार्ट. ये कंपोजिशन का डेरिवेटिव होता है अगर तुम लोग थोड़ा ध्यान से देखो तो. लेट अस सी, यू विल सी द प्रूफ, जस्ट वेट अ मिनट. सो दिस इज योर जी ऑफ एक्स इज एफ कंपोजिट यू ऑफ ई. कंपोजिशन का वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया. एफ कंपोजिट यू ऑफ एक्स, इज दैट ओके? सो तुम लोग को डेरिवेटिव पता है? डेरिवेटिव में क्या होता है? जी डैश ऑफ एक्स क्या आएगा? एनी वन? डेरिवेटिव ऑफ कंपोजिशन, दिस कैन बी रिटन एज एफ ऑफ यू ऑफ एक्स. वट इज द डेरिवेटिव? चेन रूल याद है कि नहीं? क्या होता है वो? दैट इज एफ डैश ऑफ यू ऑफ एक्स इन टू यू डैश ऑफ एक्स. डू यू एग्री विथ मी?
डू यू एग्री विथ मी? चेन रूल एफ ऑफ, अगर कोई भी अंदर फंक्शन है तो एफ डैश का डेरिवेटिव इंटू यू डैश का डेरिवेटिव, अंदर जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव. दिस वॉज द चेन रूल, इजंट इट? वी हैव यूज दिस मेनी टाइम. अरे सो वट इज जी डैश ऑफ एक्स? सी एफ डैश ऑफ एक्स क्या है? एफ ऑफ एक्स है ना, तो ये क्या रहेगा? दैट विल बी एफ ऑफ यू एक्स. डू यू एग्री विथ मी? करेक्ट. सी अभी तक मैंने क्या किया, जस्ट एक इंडिफिनिट इंटीग्रल डिफाइन किया एंड बोला कि जो अंदर वाला फंक्शन है वो कंटिन्यूस दिया था. क्वेश्चन में ही हिंट दे दिया तुमको. सो जो इंडिफिनिट इंटीग्रल रहेगा कैपिटल एफ, दैट विल बी डिफरेंशिएबल. डिफरेंशियल मतलब क्या? एफ डैश ऑफ एक्स दैट इज एफ ऑफ एक्स. सो लेट अस डिफाइन अ फंक्शन जी ऑफ एक्स को मैंने कंपोजिशन फंक्शन डिफाइन किया, दैट इज एफ ऑफ यू ऑफ एक्स. उसका डेरिवेटिव क्या आएगा? दैट इज एफ डैश ऑफ यू ऑफ एक्स इंटू यू डैश ऑफ एक्स. बट एफ डैश ऑफ यू एक्स है, ये क्या आएगा? एफ ऑफ एक्स से सेम है. सो दिस इज सेम एज एफ ऑफ यू ऑफ एक्स. इज दैट ओके? नाउ कैन समबडी टेल मी अभी क्या यूज करूँ? ट्राई टू सी, मेरे को जो प्रूफ करना है उसका जो कौन सा पार्ट, ट्राई टू सी ये पार्ट क्या है? एफ ऑफ यू ऑफ एक्स इंटू यू डैश ऑफ एक्स, जो कि यहाँ पे मिला है मेरे को, देख रहे हैं? एफ ऑफ यू ऑफ एक्स इंटू यू डैश. तो कौन सा थ्योरम यूज करो जिसमें इंटीग्रेशन में जी डैश आना चाहिए ऐसा? डू यू सी? कौन सा फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम? बस करेक्ट. सो बट फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम के लिए एक कंडीशन क्या है, तुमको क्या चाहिए था? जी डैश मस्ट बी इंटीग्रेबल. डू यू एग्री दिस जी डैश इज इंटीग्रेबल? डू यू एग्री दिस जी डैश इज इंटीग्रेबल? यस. वाई दैट विल बी इंटीग्रेबल? U is continuously differentiable also, that G dash is, yeah actually U is continuous, then you can say that means U dash जो आया मेरा U dash वो continuous हो गया, correct? And F तुम्हारा पहले से ही continuous था, so this is product of two continuous function. Do you agree? U क्या था मेरा? Continuously differentiable, मतलब जो derivative का value आया that is also continuous. So जो U dash आया, ये मैं यहाँ पे यू डैश यूज़ कर रहा हूँ ना, वी नो दैट दिस फंक्शन इज ऑल्सो कंटिन्यूस. एंड ये तो फंक्शन कंटिन्यूस है, ये स्टार्ट में ही दिया है अपने को, स्मॉल एफ ऑफ टी इज कंटिन्यूस, करेक्ट? सो दिस इज प्रोडक्ट ऑफ टू कंटिन्यूस फंक्शन. सो दिस जी डैश इज कंटिन्यूस, दैट मीन्स दिस इज डिफरेंशिएबल. इज दैट ओके? बाय फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम of calculus on g dash. क्या आएगा ये? Integration e to b. What is the rule? g dash of x क्या आता है वो? g of b minus g of a ना. Let us find. Integration e to b देखो. g dash of x क्या आएगा? That will be integration e to b f of u of x into u dash of x. That is your left hand side हो गया ये. अभी ये देखते हैं g of b minus g of a. What was your function? g क्या था? दिख रहा है? f of u of x था ना. तो ये क्या आएगा? f of u of b minus f of u of a. Is it clear? But see, start में मैंने function को कुछ define किया है. Can you see that? एफ ऑफ वाई, कैपिटल एफ ऑफ वाई को यहाँ क्या डिफाइन किया है? सी टू वाई एंड एफ ऑफ टी. सो कैन आई राइट दिस एज एफ ऑफ यू बी क्या आएगा? दिस विल बी सी टू यू बी एफ ऑफ टी डी टी माइनस दिस इज अगेन सी टू यू ए एफ ऑफ टी डी टी. इज दैट क्लियर एवरी वन? वॉट नेक्स्ट कैन समबडी टेल मी? What next? Perfect, perfect, very nice. इसको flip करेंगे तो ये क्या हो जाएगा? यू ए टू सी एंड सी टू यू बी. फिर
उसके बाद परफेक्ट कंबाइन कर सकते हैं। क्यों कंबाइन कर सकते हैं? देखो ज़रूरी नहीं है सी कहीं पे भी अपने को कुछ फ़र्क पड़ता है क्या। वी हैव प्रूफ समथिंग, अगर यू टू सी हो सी टू यू बी हो तो वी विल डायरेक्टली कंबाइन इट, दैट इज दिस विल बिकम यू ए टू यू बी एफ ऑफ टी डी टी। दैट मीन्स वॉट वी हैव प्रूव्ड, वी हैव प्रूव्ड दैट इंटीग्रेशन ए टू बी एफ ऑफ यू एक्स यू डैश ऑफ एक्स डी एक्स दैट इज सेम एज इंटीग्रेशन यू ए टू यू बी एफ ऑफ टी डी टी। इज इट क्लियर एवरीवन? करेक्ट? इज इट क्लियर? लेट अस कम बैक वंस अगेन। सो योर फंक्शन इज यू आर हैविंग टू इंटरवल आई एंड जे विद क्लोज्ड एंड बाउंडेड इंटरवल। लेट यू फ्रॉम जे टू आर बी अ कंटिन्यूसली डिफरेंशियबल एंड यू ऑफ जी इज कंटेन्ड इन आई एंड यू आर हैविंग अ फंक्शन एफ फ्रॉम आई टू आर दैट इज कंटिन्यूस देन एफ कंपोजिट यू इज कंटिन्यूस ऑन जे एंड वी हैव टू प्रूव दिस थिंग। करेक्ट? So composition is composition of continuous that we already know. So let us start proof. पहले तो हम लोग को देखना है integration में ये आना चाहिए, but the hint is that अपने को fundamental theorem है तो वो क्या आता है g dash होता है, तो मेरे को g क्या assume करना पड़ेगा, f of u x assume करना पड़ेगा। So let us do one thing, let us start with this, let us fix the point c in interval I and we are defining f of capital F of y that is equal to c to y f of t dt. Is that okay? Since your function is continuous that means what? Ye capital F kya rahega? Differentiable rahega and derivative ka value kya aayega? F of x. Is that okay everyone? Is that clear? Correct? What next? लेट अस डिफाइन द फंक्शन जी ऑफ एक्स इक्वल टू एफ कम्पोजिट यू ऑफ एक्स। सी यू वी रूल में हम लोगों ने फंक्शन को क्या डिफाइन किया था, जी इक्वल टू यू वी, फिर यही किया सेकेंड फंडामेंटल थ्योरम यूज किया था, इधर भी वही कर रहे हैं। सो जी ऑफ एक्स इज एफ कम्पोजिट यू ऑफ एक्स दैट इज एफ ऑफ यू ऑफ एक्स दैट इज नेक्स्ट स्टेप जी डैश ऑफ एक्स क्या आएगा, चेन रूल से डेरीवेटिव ये आ गया। नाउ लेट अस यूज फंडामेंटल थ्योरम ऑन दिस इज ए टू बी g dash of x dx that is equal to g of b minus g of a. Just substitute karo, you will get the proof. Is it clear everyone? Good. Do you understand the proof? Yeah. Okay. Let me quickly do one more thing. Mean value theorem naam suna hai? फॉर इंटीग्रल्स एक्चुअली हम लोगों ने किसके लिए किया था, डेरिवेटिव के लिए किया था मोस्टली, ठीक है। सो लेट मी जस्ट राइट द स्टेटमेंट, लेट एफ बी कंटिन्यूअस ऑन क्लोज इंटरवल ए बी देन देयर एग्जिस्ट सी बिलोंग टू ए बी such that integration a to b such that f of c equal to integration a to b f of x dx upon b minus a. This is what we are supposed to prove. Is that clear? Is the statement clear? ये सेम डेरिवेटिव के जैसा दिख रहा है तुम लोग को। डेरिवेटिव में क्या था, इधर कुछ क्या था, एफ ऑफ बी माइनस एफ ऑफ ए अपॉन बी माइनस ए। सो दैट इज क्वाइट ऑब्वियस, अगर थोड़ा सा ऑब्जर्व किया तो तुमको समझेगा ये। कैन यू डू दैट? यस, शुड आई स्टार्ट? लेट अस स्टार्ट। लेट स्मॉल एम को मैंने इन्फिमम बोला, इन्फिमम ऑफ फंक्शन। कैपिटल एम को मैंने सुप्रीमम बोला, सुप्रीमम ऑफ फंक्शन। करेक्ट?
दैट मीन्स वॉट ऑन इंटरवल ए टू बी, दैट मीन्स वॉट अगर मेरा एफ ऑफ एक्स है कोई भी एक्स के लिए, सो वो ये स्मॉल एम एंड कैपिटल एम के बीच में रहेगा, करेक्ट है. बट बाय एक्सट्रीम वैल्यू थ्योरम, एक्सट्रीम वैल्यू थ्योरम क्या बोलता है, एक्सट्रीम वैल्यू थ्योरम मतलब क्या, अगर कोई भी फंक्शन मेरा दैट इज कंटिन्यूस ऑन क्लोज इंटरवल, क्लोज एंड बाउंडेड इंटरवल, सो इट विल अटेन इट्स बाउंड. व्हाट डू यू मीन बाय अटेन इट्स बाउंड, इट विल हैव मैक्सिमम एंड मिनिमम. सो वो तो मैंने बता दिया मैक्सिमम मिनिमम, बट इट विल हैव मैक्सिमम मिनिमम इन दैट इंटरवल. दैट मीन्स आई कैन से देयर एग्जिस्ट एक्स वन एंड एक्स टू सच दैट एफ ऑफ एक्स वन इक्वल टू एम एंड एफ ऑफ एक्स टू इक्वल टू, इसका यूज़ किया था हम लोगों ने, किस में यूज़ किया था याद है किसी को, टू प्रूव दैट इफ योर कौन सा प्रूफ था, इफ योर फंक्शन इज कंटिन्यूस देन इट इज रीमन इंटीग्रेबल. यस वी यूज दिस ओनली, कि मतलब मैक्सिमम मिनिमम है तो एग्जिस्ट करेगा. वी यूज इट ऑन सब इंटरवल, अभी हम लोग होल इंटरवल पे प्रूव कर रहे हैं. एंड ऑल्सो वी नो दैट फंक्शन मेरा किस में लाई करेगा, विल लाई बिटवीन स्मॉल एम एंड कैपिटल एम. इज दैट क्लियर, इतना क्लियर है सबको प्रूफ के लिए. यस कैन आई टेक इंटीग्रेशन लाइक दिस, कैन आई डू दैट, इंटीग्रेशन ई टू बी एम डी एक्स दैट इज लेस देन इंटीग्रेशन ई टू बी एफ ऑफ एक्स डी एक्स दैट इज लेस देन इक्वल टू इंटीग्रेशन ई टू बी कैपिटल एम डी एक्स. इज दैट क्लियर, मैंने क्या लिया इंटीग्रेशन सब तीनों साइड लिया. कैन आई डू दैट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव प्रूव्ड वन थिंग, कौन सा एडिटिव या क्या किया था, इफ एफ इज लेस देन जी देन इंटीग्रेशन ऑफ एफ इज लेस देन इंटीग्रेशन ऑफ जी. डू यू रिमेंबर दैट प्रूफ, इफ यू आर हैविंग टू फंक्शन एफ दैट इज लेस देन जी देन इंटीग्रेशन ऑफ दैट विल बी ऑल्सो लेस देन इंटीग्रेशन ऑफ जी. ग्राफिकली यू कैन सी, ग्राफिकली ऑल्सो दैट इज क्वाइट क्लियर. विल सी दिस extreme value also graphically, so just give me 1 minute. Okay, so this is what you are having, that means what, iska matlab kya, dekho your function ka value isme aur iske beech mein hai ye, correct, and your function is integrable. How can you say function how can you say function is integrable? Let me say something like that. What is this? This will be m into b minus a. This will be less than equal to integration e to b f of x dx. That is less than equal to capital M into b minus a. Correct? Yeah. So let me divide b minus a. Divide kiya dono mein se to kya aayega ye? This will be m less than equal to integration e to b f of x dx divided by b minus a. Do you see this is less than equal to capital M? Do you agree with me everyone? So this is what we are having. What next? Abhi kya bolo? Intermediate value property pata hai? Kya bolta hai wo? Agar tumhara function continuous hai, general I think shayad maine bataya tha, intermediate value property kya tha? Do part mein tha. अगर सपोज फंक्शन इज नेगेटिव सम फॉर सम वैल्यू एंड इट इज़ पॉजिटिव, सो देयर विल एग्जिस्ट अ वैल्यू जिसपे फंक्शन ज़ीरो हो, करेक्ट, अगर फंक्शन कंटिन्यूस है. सेम थिंग इट वॉज इन जनरल, इफ फंक्शन इज लेस देन समथिंग एंड इट इज़ ग्रेटर देन समथिंग, तो देयर विल बी अ पॉइंट जिसपे फंक्शन विल बी सेम, जनरल इंटरमीडिएट वैल्यू प्रॉपर्टी. डू यू रिमेंबर दैट, करेक्ट. What is your small m? Small m is f of x1 hai and this is f of x2 hai. Correct? So by intermediate value property, IVT theorem, there exists a C between x1 and x2
such that this is possible only your function is continuous, then only, such that 1 upon b minus a integration a to b f of x dx that is equal to f of c. Do you see everyone? ये तुम्हारा f of x1 जो minimum value हो गया, f of x2 maximum value होगा, लेकिन तुम्हारा function f जो है वो continuous है ना. In the question it is given function f is continuous, मतलब इसके बीच में कोई भी value ले लो, कोई भी k ले लो, कोई भी l ले लो, there will exist a point c जिसके लिए वो रहेगा. This was just to prove existence of that. Is that clear to you? Let me show you graphically now. अभी हम लोगों ने जो proof किया वो graphically देखते किया क्या हम लोगों ने. What did we prove? We prove that integration a to b f of x dx that is equal to something f of c b minus c. Correct? यही proof किया ना. Do you see that? F of c, f of b minus a को इधर भेज दो. That is a to b and this. So what do you mean by integration a to b? That means there will be a function, there will be a, there will be b. So this is a, this is b. So this is your integration, this is your integration. Perfect. What is your f of c? F of c will be somewhere, कहीं तो रहेगा. Suppose मैं बोलता हूँ f of c यहाँ पे है, और एक्चुअली मेरे को थोड़ा ग्राफ चेंज करना पड़ेगा. अगर जस्ट गिव मी वन सेकेंड. सपोज इफ आई टेक माय बी हियर, दिस इज माय बी. नाउ इफ आई टेक एफ ऑफ सी इज लाइंग बिटवीन ए एंड बी, करेक्ट? C is lying between A and B. तो f of c कहाँ पे आएगा? कहीं पे, यहाँ पे कहीं पे आएगा, something like that. और let me say यहाँ पे है, so या यहाँ पे बोलता हूँ, so that मेरे को दोनों consist मिले. Suppose this is line f of c, this line is f of c. What do you see there? करेक्ट? इधर ही कहीं पे. सपोज मैं पॉइंट सी कहाँ पे बोलता हूँ, सपोज यहाँ पे बोलता हूँ, दिस इज पॉइंट सी विच इज़ बिटवीन, और मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया ये एफ ऑफ सी, करेक्ट? सो व्हाट विल बी दिस पार्ट, कैन समबडी डिटेल में, एफ ऑफ सी इनटू बी माइनस ए क्या रहेगा? यस, दैट इज एरिया ऑफ दैट रेक्टेंगल. कैन यू सी दैट? कौन सा रेक्टेंगल? एफ ऑफ सी के नीचे का जो भी एरिया है, दिस पार्ट. पूरा एक्चुअली, करेक्ट? ये क्या है? लेंथ इनटू ब्रेथ ना. सो हाइट इज एफ ऑफ सी एंड ब्रेथ इज ए टू बी, करेक्ट? बट व्हाट इज योर एक्चुअल एरिया, कैन यू सी? What is your actual area? Actual area is area under this curve. So curve के लिए इतना ये और इतना ये आ रहा है extra. This part and this part. Correct? So do you see these two will equal? There will exist a point C. ये C existence की बात हो रही है. मतलब क्या? ये हम लोग decide कर सकते हैं extra कितना लेना है अपने को. ठीक है, सी, सॉरी, यह यहाँ पे नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा ना. मतलब दिस सी वी कैन डिफाइन, वी कैन डिसाइड बाय आर सेल्फ. हाउ कैन वी डिफाइन सी? ट्राई टू सी वन थिंग. सपोज मैंने एक एफ ऑफ सी लिया, ठीक है, इट इज टेकिंग दिस पीपल एक्स्ट्रा. कैन यू सी एफ ऑफ सी इंटू बी माइनस ए में ये एक्स्ट्रा पार्ट आ रहा है. सो मैं ऐसा सी चूज करूँगा अकॉर्डिंगली, सो दैट जो ये इधर से एक्स्ट्रा कम हो रहा था वो यहाँ पे मेरा मैनेज हो जाए. मतलब यू आर जस्ट फिलिंग एंड मेकिंग इट अ रेक्टेंगुलर समथिंग. समझ रहे? ये जो कर्व है मेरा,
इसको फिक्स करके इधर वाला जो पार्ट इसको कट करके मैं यहाँ पे फिल कर रहा हूँ, इसको कट करके मैं यहाँ पे, सो दैट आई कैन फॉर्म अ रेक्टेंगल एंड आई कैन अप्रोक्सीमेट दैट एरिया एज एफ ऑफ सी इंटू बी माइनस ए. दिस इज पॉसिबल सिंस योर फंक्शन इज कंटिन्यूअस. डू यू अंडरस्टैंड दैट? सो वी कैन चूज एनी सी, कोई भी फंक्शन ले लो तुम. ऐसा कुछ अगर फंक्शन ले लिया, दिस इज ए दिस इज बी सपोज बोला, करेक्ट. सो इधर ऑल्सो मैं कोई भी ए और बी के बीच में कोई भी एक सी, सपोज मैंने यहाँ पे एक सी पुट किया, तो ठीक है एफ ऑफ सी मेरा क्या आएगा? सी अपने को चूज करना है सच दैट जो ये एक्स्ट्रा पार्ट इधर बच रहा है, जो एक्स्ट्रा पार्ट इधर बच रहा है, दैट शुड बी हियर. आई होप इट इज़ क्लियर टू यू, करेक्ट? मतलब ये जैसे बोल सकते हो ना, कट करके यू आर मेकिंग इट अ प्रॉपर शेप, मेकिंग इट एज अ रेक्टेंगल. मतलब यू आर जस्ट क्लियरिंग दिस थिंग एंड क्लियरिंग एंड पुटिंग इट हियर, करेक्ट? यू आर मेकिंग अ रोड, देर आर सम लाइक दैट. यू आर जस्ट कटिंग इट, यहाँ पे कुछ बड़ा सा है तो इसको कट करके मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे पुट करके यू आर जस्ट मेकिंग अ स्ट्रेट रोड लाइक दैट. इज दैट क्लियर टू यू? मतलब वी कैन फाइंड अ सी सच दैट दिस हैपेंस. डू यू अंडरस्टैंड? हाँ. सी एक्चुअली नो, सी विल डिपेंड. सी अगर मतलब ये जस्ट बात कर रहा है एग्जिस्टेंस की, जैसे हम लोग ने देखो लैग्रांज थ्योरम में उधर सी यूनिक होता था क्या, और रोल्स थ्योरम में वेदर सी यूनिक होता था क्या? अगर तुमने फंक्शन ऐसा ले लिया, ऐसा कुछ फंक्शन लिया, तो ए और बी के बीच में कितने लोग हैं जिसमें फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो है, करेक्ट है? सो सिमिलरली ये केस में भी सी इज नॉट यूनिक. वो अगर मैंने सपोज नहीं है ऐसा, लेट मी सपोज दिस इज पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी, करेक्ट? वी हैव टू डिसाइड ऑफ सी सच दैट, अपने को क्या डिसाइड करना है, इसको सपोज मेरे को एक रेक्टेंगल बनाना है, ठीक है? तो मैं क्या करूँ, इधर का पार्ट और इधर का पार्ट सब ये देखो, सपोज मैं यहाँ पे एक ऐसा लाइन ड्रॉ करता हूँ, करेक्ट? सो दैट ये पार्ट मैं पूरा कट करके यहाँ पे डाल रहा हूँ, एंड ये पार्ट भी मैं कट करके यहाँ पे डाल रहा हूँ, परफेक्ट. सो मेरा सी क्या रहेगा? सी यहाँ पे दो सी मिल रहे हैं, दिख रहे हैं? एक ये भी सी है, इधर ये भी चलेगा और ये भी चलेगा, सी वन सी टू. सो दैट इज़ नॉट यूनिक. इवन यहाँ पे भी ये जो ये पॉइंट है ना, यहाँ पे जो कट कर रहा है, दैट आई कैन सी दैट इज़ माई अनदर सी. सो मतलब ये जस्ट बोल रहा है कि एग्जिस्टेंस ऑफ सी, ये जो पॉइंट सी आएगा, दैट विल बी समवेयर हियर इन बिटवीन दैट, ऐसा. सो दैट आई एम जस्ट मेकिंग इट स्ट्रेट. दिस इज योर मीन वैल्यू थ्योरम. इज दैट क्लियर एवरीवन? ओ सॉरी, आई थिंक आई हैव यू नो ब्रेक था तुम लोग का. गुड. सो आई स्टॉप नाउ, जस्ट प्रैक्टिस दिस थिंग. We'll be continuing this later on.